बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। कल हमारे काफ़ी बारिश हुई थी, साथ बर्फ़ पड़ी थी, तो मैंने कहा आज खेतों का चक्कर लगाता हूँ, फसल को कितना नुकसान हुआ है। गंदम वगैरह तो बचत हो गई, आप देख रहे हैं। ये मेरे पीछे भी गंदम है हमारे हमसायों की, तो ये तो बचत हो गई है, लेकिन जो था जानवरों का चारा उसको नुकसान हुआ है थोड़ा। और उसके अलावा जो सरसों की फसल थी फुल पकी हुई थी, उससे नुकसान हुआ है। जो थोड़ी सब्ज़ थी उसकी बचत हो गई है। तो बाकी हम देखते हैं और आपको बारिश के बाद के दिखाते हैं कि किस तरह का यहाँ पे मौसम है। अब तो वैसे धूप निकल आई है और वैसे भी मौसम साफ़ ही बता रहे हैं आज। तो चलते हैं। ये मेरे पीछे सरसों की फसल है, तो ये भी थोड़ी सब्ज़ है, इसको थोड़ा नुकसान हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन हुआ है। जो पक्की फली थी उनसे बीज गिर गए हैं नीचे। तो वैसे हमारा पैदल चलने वाला वो वाला रास्ता था, तो अब वो सारा फसल ने ढांप लिया है, तो अब हम दूसरे रास्ते से जा रहे हैं। इस रास्ते में काफ़ी दरख्त हैं। गुलाब का पौधा। खूबसूरत खुशबू आ रही है, प्यारे प्यारे फूल हैं। खतरनाक रास्ता है। बर्फ़ पड़ने की वजह से सर्दी भी बढ़ गई है। पहले हमने जर्सियाँ वगैरह उतार दी थी, अपर कोई नहीं पहना जाता था, लेकिन कल से ये दोबारा अपर वगैरह निकाले हैं। यहाँ से हमारी गंदम शुरू हो जाती है। ये वो सामने जो बेरी का पौधा नज़र आ रहा है वहाँ तक है हमारी। ये देखें, मैं इस रास्ते से अभी सफ़र कर रहा हूँ। बहुत ख़तरनाक रास्ता है। खाले की दो साइडें होती हैं, एक पे हमेशा दरख्त होते हैं और दूसरी पैदल चलने के लिए साफ़ होती है। तो वो दूसरी साफ़ थी, लेकिन वो अब पूरी फसल ने ढांप ली है, राई की फसल ने, जिसे सरसों भी कहते हैं। तो अब हमें मजबूरन दरख्तों वाली साइड पे चलना पड़ रहा है। ये इर्द गिर्द जगह गीली भी है कल बारिश की वजह से। ये जो थोड़ा थोड़ा पानी खड़ा है ये भी बारिश का ही है। ये यहाँ तक हमारी है, गंदम तक। ये गंदम के आगे जो सरसों की फसल है ये अब्बूहनों के ताऊ की है। अब दोनों तरफ ही सरसों आ गई है। ये देखें जो पक्की फसल थी उसको ये इस तरह नुकसान किया है बर्फ़ ने। ये देखें,
जिस जगह पे फिर बर्फ़ पड़ती थी तो वो टूट के दाने नीचे गिर जाते थे। ये खतरनाक झाड़ियाँ कांटेदार, ध्यान से गुजरना होगा इनसे। ब्यूटीफुल सीन्स। ये सरकारी खाला है, ये नहर से पानी लेके आता है गांव की तरफ, फिर इसमें से लोगों ने खाले निकाल के अपनी फसलों को दिया हुआ है पानी। ये देखिए, ये जो इधर को खाला निकल रहा है ये हमारा खाला है। इस खाले पे 4 घरों को पानी लगता है और 7 गांव की तालाब को। वो सामने ही गाँव है हमारा। तभी हम आगे रेगिस्तान है करीब ही, तो मैंने कहा रेगिस्तान का भी चक्कर लगा लें। नलका देसी पंप। पहले हमारे घर में भी यही होता था, इसी के साथ हम पानी भरते थे। पानी आ गया। ये जो खेत शुरू हो रहे हैं ये अब्बू के मामू होने के हैं, पर इनके साथ ही हमारे हैं। वो हमारे अपने नहीं है, हमने किराए पे लिए हुए हैं, इसे ठेके पे भी कहते हैं। ये देखें, कल की बारिश की वजह से ये सारे दरख्त के पत्ते कल की बारिश ने गिराए हैं। ये देखें कितना पत्ता गिरा है, बारिश में जो बर्फ़ पड़ी थी उसकी वजह से। यहाँ पे इसबगोल था जो टिड्डी ने खा लिया था। अभी ये देखेंगे इसबगोल के पौधे हैं, अभी वक्फे वक्फे से, यानी कि
विरला विरला हुआ है और अंदर जड़ी बूटियां भी काफ़ी उगी हुई हैं। काटते वक्त थोड़ी मुश्किल होगी, बाकी तो ये ठीक ही है। फिर यहाँ पे आके फिर भी ठीक है, लेकिन अब इसे मज़ीद बारिशों की ज़रूरत नहीं। ये एक पानी लगा के इसे बीज दिया गया था, उसके बाद बारिशों से ही ये सारा पैदा हुआ है। इसबगोल का छिलका आप वाकिफ़ ही होंगे उससे, ये वही फसल है। इसके बीज का छिलका सेल होता है बाज़ार में। ये खाली जगह है, यहाँ तक अब्बू के मामू की है। ये क्या दिखती देखें, मिट्टी के कलर की चिड़िया थी, बिल्कुल नज़र नहीं आ रही थी। ये देखें, माशाल्लाह काफ़ी उगाया है। ये सारा पहले टिड्डीदल ने खा लिया था, तो अब दोबारा से उगा है। ये जो है ये प्याजी है, ये है जड़ी बूटी प्याजी। ये सामने जो आपको फसल नज़र आ रही है, ये भी अब्बू के मामू की है। इन्होंने इधर चने बीजे थे, तो देखते हैं क्या उगा हुआ है। चने तो नज़र नहीं आ रहे, लेकिन गंदी बूटी नज़र आ रही है। चने भी सारे टिड्डीदल ने खा लिए थे, बल्कि इसमें भी इन्होंने बाद में फिर इसबगोल ही लगा दिया होगा। लेकिन ये गंदी बूटी बहुत ज़्यादा है इसमें। ये देखिए चनों का पौधा। असल जिस दिन काश्त की थी तो मैं खुद साथ आया था। रात को 8 बजे हम पानी लगा के गए थे। रेतली ज़मीन है, पानी लगाना बड़ी मुश्किल होता है। पानी अगर इस साइड को टूट जाए तो फिर काबू नहीं आता। पहले आके हमने ये खाले वगैरह साफ़ किए, बनाए, और उसके बाद पानी लगाया। रात के वक्त पानी लगा था। ये नहर से ज़मीन काफ़ी ऊंची है, इस वजह से इसे पानी भी ट्यूबवेल के ज़रिए लगाया जाता है।
ये पौधा, इस पे गुलाब जैसे फूल लगते हैं लेकिन स्मेल नहीं होती बिल्कुल भी। गुलाब की तो बहुत खूबसूरत स्मेल होती है, इसमें से खूबसूरत स्मेल नहीं होती। ये देखें, नहर से पानी इस जगह पे आता है और यहाँ से फिर इस ट्यूबवेल के ज़रिए उठा के ऊपर फेंका जाता है। यहाँ पे ट्रैक्टर से इसे चलाया जाता है। पहले इधर और लगा था, वो पीटर से चलता था, पीटर इस कमरे में पड़ा था, तो अब ये इन्होंने ट्रैक्टर वाला लगा लिया। एक वो भी लगा हुआ है। ये लाट है फौजी की, जो फौजियों को अनाउंस होती हैं लाटें, ये वो वाली हैं। तो उन्होंने आगे ये किराए पे दी हुई हैं, कोई बेच गए हैं। ये अलग फौजी ने लगाया था, ये किसी और फौजी का है, लेकिन अभी ये दोनों हमारे ही अंडर हैं। तो हमने ये एक ठीक किया हुआ है, इसी से सारा पानी लगा लेते हैं। यहाँ पे लगता है इन परिंदों के बच्चे हैं, इस वजह से मुझे आता देखकर काफ़ी शोर मचा रहे हैं। ये देखें, बारिश ने कहाँ से जो रात गिरी है मट्टी बारिश की वजह से। वो सारे एरिया का पानी यहाँ से गुज़रा और जब प्रेशर ज़्यादा हुआ तो मिट्टी ऊपर से गिर गई, जैसे कि ये अभी गिरी है। ये भी अभी खेत तैयार किए गए हैं, मिट्टी उठा के यहाँ से। अभी हम काफ़ी ऊंचाई पे हैं, आप देख सकते हैं। लगता है हम काफ़ी करीब आ गए हैं। ये देखें बारिश, तो नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल का आइकॉन क्लिक कर लें। शुक्रिया।